have it on our show, which is part of the Dubai Cultural Show, all the way to the Cultural Village cluster, the Cazadora. Thank you, Mr. Masood Alawar, Chief Commercial Officer of Dubai Properties, our platinum sponsor here at EBIT. Ladies and gentlemen, and thank you very much for being here. I would like to thank the present distinguished guest on the stage. Firstly, I'd like to start by saying that I would like to thank Mansa Exhibition and Dubai Land Department for organizing such a wonderful show. We all love Dubai and we all like to invest in Dubai, and so this gives us a great opportunity to have a home away from home. Dubai is a wonderful place. I can just keep on speaking a lot about it, superlatives about how wonderful it is and how great it is. If ever there was a place that I had to live outside India, maybe 20 years back, I would have thought it would have been maybe London or New York. But off late, with the number of visits that I make so frequently and the love that I have for the city, I feel the first choice ever would be Dubai. And I really love the place, and even today I kind of visit it minimum 4 to 5 times a year. For work, for pleasure, for just a holiday, for just, you know, just relaxing. So it's a wonderful place. Dubai is got great infrastructure, great institutions, great education, great security, great safety, a wonderful place for business and everything. So by having an opportunity given here to buy a property there, and Sumansa and the Dubai Land Department creating an opportunity, it's great. To make the right decision, to make the right choice, so that, you know, people can buy land there, property there. And there's a complete guidance as far as the Sumansa exhibition goes. You know, there's legal advice, there's advice on various levels, whether it's Vastu, whether it's the right area, the right price and everything. So this is a great opportunity, and I would like to thank Sumansa exhibition, with whom I have been associated for a very long time. In fact, this is probably my 4th year. And they have seen them grow from strength to strength, and I'm so proud to be associated with them. Sajid Bhai, thank you very much for having me as your brand ambassador. It's been a great honor and a great pleasure, and I look forward to, you know, seeing this become a very, very successful thing. And already there's no gap between India and in the UAE, like Sir mentioned, and I was really astonished to know the figures that have happened between the two countries, and third, all the businesses that happen for probably a smaller country than, you know, those countries. It's like a great, great achievement. So thank you very much, and God bless India and Dubai. What's more interesting than the last show? We know that Dubai is the second home for Indian oils. But let us today enjoy the show with the new projects, with the great developments, plus with the support of Land Department and the guidance how to buy a property in Dubai. So I advise you to enjoy the show. Thank you very much. Thank you, Mr. Suwaidi.
पहले तो मैं ये कहना चाहूँगा कि दुबई प्रॉपर्टी शो जो है वो एक ग्रेट अपॉर्चुनिटी है लोगों की यहाँ पर, यहाँ से दुबई में इन्वेस्ट करने के लिए. जो लोग दुबई से जुड़े हुए हैं, जो बिजनेस कर रहे हैं, जो अपना एक नया घर लेना चाहते हैं, एक दूसरा घर लेना चाहते हैं उसके लिए. और सुमनसा का जो एग्जीबिशन है और सुमनसा प्रॉपर्टीज़ और दुबई लैंड डिपार्टमेंट के साथ मिलकर ये अपॉर्चुनिटी हमको मिल रही है, जहाँ पर हमको बहुत से अच्छे चॉइसेस और राइट डिसीजंस लेने मिल रहे हैं. दुबई एक बहुत अच्छी जगह है, खूबसूरत जगह है. अभी इंडिया का और दुबई के साथ जो बिजनेस का व्यवहार है वो काफ़ी सालों से चल रहा है, काफ़ी सालों से लोग दुबई जाते हैं. एक मैं खुद अपने बारे में बताता हूँ कि मैं दुबई से बहुत प्यार करता हूँ. मैं पहले कुछ साल पहले ये सोच रहा कि अगर मेरा कहीं भी घर हिंदुस्तान के बाहर हो तो वो शायद लंदन में हो या अमेरिका में हो. लेकिन अब जब मैं लास्ट 20 साल से रेगुलरली दुबई जाता हूँ तो मुझे लगा कि अगर मेरा कहीं पर भी घर हो वो दुबई में हो, दूसरा घर दुबई में. सारी इंफ्रास्ट्रक्चर की फैसिलिटीज़ हैं, चाहे वो आपका बिजनेस हो, एजुकेशन हो, चाहे आपके कोई भी एंटरटेनमेंट की भी चीज़ें हैं. अभी फिल्में भी हमारी काफ़ी शूट होती हैं. बाकी सेफ है, सिक्योर्ड है और खूबसूरत है. हर किस्म के लोग हैं वहाँ पर, 220 कंट्री के लोग वहाँ रहते हैं, तो कल्चरल भी हमारा एक मिक्स रहता है. तो एक कॉस्मोपॉलिटन कंट्री, कॉस्मोपॉलिटिकल प्लेस जैसा फीलिंग आता है. तो इट्स अ वेरी वंडरफुल प्लेस टू बी इन एंड टू लर्न एंड टू एंजॉय. हाँ, आज बहुत टेम्प्ट हो गया हमें, क्योंकि इतनी खूबसूरत प्रॉपर्टीज़ हैं और इतने अच्छे डेवलपर्स हैं और उनके पास इतने अच्छे प्रोजेक्ट्स हैं कि काश मैं सोचता मैं बिलियनर होता ताकि मैं हर जगह कुछ ना कुछ लेता. लेकिन हमारे साजिश भाई हैं जो सुमनसा से हैं, जो मैं इनके साथ जुड़ा हुआ हूँ काफ़ी सालों से. इंडियन प्रॉपर्टी शो करता हूँ मैं इनके साथ दुबई में. अभी दुबई प्रॉपर्टी शो हम यहाँ कर रहे हैं एंड ये मुझे गाइड करेंगे, ये मुझे बताएंगे अगर लेना है तो कहाँ लेना है. जी, ये इवेंट बहुत इम्पॉर्टेंट है हमारे लिए और मुंबई ऐसी जगह है जो दुबई रियल एस्टेट के लिए बहुत इम्पॉर्टेंट है, क्योंकि कि हिस्टोरिकली पिछले 4-5 साल में दुबई रियल एस्टेट मार्केट में द हाईएस्ट इन्वेस्टर्स आर इंडियन नेशनल्स. पिछले 6 महीनों में उन्होंने ऑलरेडी 13,000 करोड़ से ज़्यादा इन्वेस्ट किया हुआ है रियल एस्टेट में. तो ये हम लोगों का एक एफर्ट है कि वी क्रिएट दिस प्लेटफॉर्म विच इज़ अ मेल्टिंग पॉइंट वेयर द एग्जिबिटर्स, जो कंपनीज डेवलपमेंट्स हैं, वो अपनी एग्जिबिशन में उसको डिस्प्ले कर सकें, दिखा सकें और यहाँ के इन्वेस्टर्स को बता सकें कि दुबई में कैसे कैसी प्रॉपर्टी आ रही है, क्या प्राइसिंग है. और विजिटर के लिए अच्छा है, उसको दुबई नहीं जाना पड़ेगा, यहाँ पर आएंगे तो उनके बहुत सारी ऑप्शंस हैं, सेमिनार्स हैं, उनको खुद एजुकेट हो सकते हैं कि क्या सेफ्टी है, कैसे उनका पैसा गवर्नमेंट मॉनिटर करता है कि कहीं सही डेवलपमेंट में जा रहा है या कहीं मिसयूज़ नहीं हो रहा है. उनकी पर स्क्वायर फीट रेट काफ़ी अफोर्डेबल है, क्योंकि कि दुबई रियल एस्टेट बहुत यंग है. इट हैज़ ओपन टू फॉरेन नेशनल्स ओनली अबाउट 14 ईयर्स बैक, सो इट इज़ स्टिल गॉट द पोटेंशियल टू रीच वेयर लंडन एंड न्यूयॉर्क इज. सो इट्स अ राइट टाइम. आई रिक्वेस्ट एवरीवन टू कम एंड विजिट द शो, एन्जॉय. देखिए, दुबई में हर 3 महीने में या हर 4 महीने में कोई नया नया प्रोजेक्ट अनाउंस होता है. तो पिछले साल में जो जो प्रॉपर्टीज़ आपने डिस्प्ले में देखा होगा उसमें शायद ही कोई इधर वापस आया होगा, क्योंकि ऑलरेडी अब तक वो बिक चुका होगा. यहाँ पे आज जो है लेटेस्ट डेवलपमेंट्स हैं, नए गवर्नमेंट प्रोजेक्ट्स हैं. जैसा दुबई ने अभी रिसेंटली दुबई कनाल ओपन किया है, इट्स अ वेरी बिग प्रोजेक्ट इन दुबई. सो यू विल फाइंड प्रॉपर्टीज़ अराउंड दैट, यू विल नो कि अगले 3 साल में क्या होने वाला है. सो इट्स अ वेरी अपडेटेड रियल एस्टेट मार्केट. डिमोनेटाइजेशन है वो उसकी डिसीजन और फॉरेन प्रॉपर्टी इन्वेस्टमेंट्स आर टू डिफरेंट थिंग्स, क्योंकि कि जो जब भी आप प्रॉपर्टी खरीदेंगे, पर्टिकुलरली व्हेन यू बाय अ प्रॉपर्टी अब्रॉड, इट्स अ कैशलेस ट्रांजैक्शन. आप बैंक से पैसा ट्रांसफर करोगे डेवलपर के अकाउंट में, और एज अ इंडियन गवर्नमेंट आपको लिबरल रेमिटेंस स्कीम से $250,000 की एलिजिबिलिटी है पर ईयर आपको रेमिट करने के लिए फॉर प्रॉपर्टी परचेस. हाँ, लोगों के मन में थोड़ा बहुत सोच होगा कि आप कैसे करें, क्या करें, बट देर इज़ एन ऑप्शन कि आप $250,000 तक पर ईयर यू कैन ट्रांसफर. तो अगर आप ऑफलाइन प्रॉपर्टी लेते हैं तो $500,000 तक खरीद सकते हैं. हस्बैंड एंड वाइफ के नाम पे ले लिया तो अबाउट $1 million तक आप इन्वेस्ट कर सकते हैं. तो सॉरी, आपके जीवन पर नोटबंदी कर
का असर पड़ा है? नोट है किधर है जो उसका असर पड़ेगा? नोट तो आना बाकी है। लास्ट क्वेश्चन है, ड्रीम हाउस की अगर बात करें, ड्रीम होम की, तो किस तरह का घर आप सोचते हैं, किस तरह का घर हो? और दुबई में अगर बात करें, जॉइंट फैमिली में तो नहीं रहते हैं, सब अलग रहते हैं, एक बड़े क्लोज नेट फैमिली है। मेरा घर अलग है, मेरे भाई का घर अलग अलग है, सलमान सलमान ठीक है, कई सालों तक रहते थे। बट अगर आप बात करते हैं दुबई में, अगर जैसे कि मैंने पहले भी कहा कि अगर मुझे मुंबई के बाहर अगर कहीं और घर लेना है, मेरा दूसरा घर और किसी अलग कंट्री में लेना है, तो दुबई के अलावा मुझे इस वक्त कोई जगह नहीं समझ में आता है, क्योंकि मुझे दुबई बहुत पसंद है, वहाँ के लोग पसंद है, वहाँ का पूरा जो इंफ्रास्ट्रक्चर है